हेलो फ्रेंड्स, डॉग हेल्पर चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं संजू। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं लैब्राडोर पपीज़। ये मेरे होम ब्रीडिंग पपी हैं और ये सभी पपीज़ सेल हो चुके हैं। इस वीडियो का मकसद है जो आपको लैब्राडोर पपीज़ की अच्छी क्वालिटी दिखाना है। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स चलिए आपको दिखाते हैं लैब्राडोर पपीज़ की अच्छी क्वालिटी। और अगर आपको इस क्वालिटी की पपी चाहिए तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।